हेलो दोस्तों, कैसे आप लोग? इस आशा करता हूँ हम लोग बढ़िया होंगे। तो गाइस यहाँ पर थंबनेल देख के समझ गया हूँ कि इस टॉपिक पर वीडियो होने वाला है। तो गाइस क्या आपके पास पोको का F5 5G डिवाइस है? जी गाइस, अगर आपके पास भी पोको का F5 डिवाइस आप लोग कमेंट कर रहे हैं कि हमारे डिवाइस में स्पीकर प्रॉब्लम आ रहा है, स्पीकर में साउंड कम आ रहा है या आने रहा है, कैसे ठीक करें। तो गाइस यहाँ पर मैं इस पोको 100% फिक्स कराऊँ। उससे पहले मैं आपसे एक ही बात बोलना चाहूँगा, अगर आपको ये वीडियो पसंद आई, वीडियो को लेकर यहाँ पर पहली बार आए सब्सक्राइब कर लेना। हम ऐसे इन्फॉर्मेशन वीडियो की लेके आते रहते हैं। अगर आपका कोई सवाल है कमेंट कर सकते हो, मैं उस कमेंट का रिप्लाई देने की कोशिश करता हूँ। गाइस आपका सवाल आपका ये कुछ भी हो सकता है, जैसे किसी भाई का सवाल है कि हमारे स्पीकर की आवाज़ है कम हो गई है। किसी भाई का सवाल है हमने मोबाइल को जब से अपडेट किया स्पीकर में साउंड आना कम हो चुका है या बंद हो चुका है। किसी भाई का सवाल है हमारा एक स्पीकर काम कर रहा है, एक स्पीकर में आवाज़ नहीं आ रही, कैसे ठीक करें। किसी भाई का सवाल हो सकता है कि हमारे स्पीकर में धूल मिट्टी बगी जिसकी वजह से साउंड कम आ रहा है। किसी भाई का सवाल हो सकता है कि हमारा मोबाइल पानी में चुका है, स्पीकर में पानी बच चुका है, कैसे निकालें। स्पीकर के रिगार्डिंग A to Z कोई भी प्रॉब्लम आ रही है, इस छोटी सी वीडियो को आपको देखना है और आपके सारे प्रॉब्लम फिक्स हो जाएंगे। सबसे पहली बात तो आपको जाना है सेटिंग के अंदर, एंड जैसे आप सेटिंग में आओगे सबसे पहले आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा अबाउट फोन। जैसे किसी भाई का सवाल था कि हमने मोबाइल को जब से अपडेट किया स्पीकर में प्रॉब्लम आ रही है। गाइस यहाँ पर एक चीज़ बोलना चाहूँगा, पोको के डिवाइस में अपडेट के साथ में बग आए थे जिसके समय काफ़ी सारे इशू देखने मिलते हैं। अगर आपको लगता है अपडेट आने का कोई प्रॉब्लम आ रहा है तो सिंपली आपको नेक्स्ट अपडेट का वेट करना है, जो कि वो एक बग फिक्स अपडेट को रीच करेंगे, उसमें आपके बग फिक्स हो जाएंगे। ये एक सॉफ्टवेयर इशू है, सॉफ्टवेयर अपडेट के साथ ही वो फिक्स कर देंगे। देन आपको आना नीचे, यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा एडिशनल सेटिंग का, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप एडिशनल सेटिंग पर क्लिक करोगे यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा एसेबिलिटी का, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप एसेबिलिटी पर क्लिक करोगे यहाँ पर आपको 4 ऑप्शन दिखाई देंगे ऊपर साइड, जनरल, विजन, हेयरिंग, फिजिकल। तो आपको तीसरे नंबर पर क्लिक करना है हेयरिंग पे, ठीक है। जैसे आप हेयरिंग वाले ऑप्शन पर क्लिक करोगे आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा। सबसे पहली बात आपको चेक कर लेना है कि आपका लेफ्ट की साइड है ऑडियो बैलेंस की राइट की साइड है। यहाँ से आप क्या कर सकते हो, एक स्पीकर को बंद कर सकते हो, नीचे वाले को या ऊपर वाले को, लेफ्ट या राइट करके देख लेना, ठीक है। यहाँ पर लेफ्ट राइट करके एक स्पीकर को आप चाहें कौन सा भी बंद कर सकते हो। तो आपको चेक कर लेना है कहीं आपसे धोखे से ये सेटिंग तो नहीं छिट गई है, लेफ्ट या राइट है। अगर सही भाई का सवाल है हमारा तो बीच में ऑलरेडी डिफॉल्ट पे लगा हुआ, फिर भी एक स्पीकर में ही आवाज़ आ रही है या स्पीकर में साउंड कम आ रहा है, तो आपको करना क्या है, इसे लेफ्ट या राइट करने के बाद दोबारा से बीच में लगा देना, अपडेट कर देना, हिला देना ताकि अपडेट हो सके। कभी कभी साउंड ऑटोमेटिक रुक जाता है, वो आने लगेगा। देन आपको आना है बैक। जैसे बैक आओगे अब आपको गूगल पे जाना, किसी भी ब्राउजर पे चले जाना, ठीक है। वहाँ पर आपको सर्च करना है क्लियर स्पीकर। चलिए हम सर्च कर लेते हैं CLEAR। जैसे हम सर्च करेंगे क्लियर स्पीकर, आपके सामने एक वेबसाइट आएगी जिसका नाम है फिक्स माई स्पीकर, फर्स्ट नंबर पर ही आ जाएगी। जैसे आप सर्च करोगे क्लियर स्पीकर, ठीक है, पहले नंबर पर ही आपको क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करोगे आपके सामने एक नया इंटरफेस ओपन होकर आएगा ऐसा, ये बटन से आपको दिखाई दे रहा है, इस पर आपको क्लिक करना है। काफ़ी लाउड साउंड होगा, धूल मिट्टी डस्ट पानी वगैरह कुछ भी भरा हो आपके स्पीकर में, ये निकाल कर फेंक देगा। बट एक चीज़ बोलना चाहूँगा, ये वेबसाइट बिल्कुल फ्री है, तो यहाँ पर आपको ऐड वगैरह दिखाई दे सकते हैं क्योंकि हम गूगल पर आ चुके हैं। तो आपको ऐड पर ध्यान नहीं देना, इस बॉक्स पर क्लिक करना। चलिए हम क्लिक करते हैं। तो गाइस यहाँ पर जैसे आप ऐसे क्लिक करोगे काफ़ी लाउड साउंड होगा, धूल मिट्टी डस्ट पानी वगैरह सब कुछ निकाल कर फेंक देगा आपका मोबाइल आपके स्पीकर में से, और आपके स्पीकर में प्रॉपर तरीके से साउंड आने लगेगा। इस पर आप क्लिक करोगे ऑन होगा, इस पर आप क्लिक करोगे तो ऑफ होगा, ठीक है। एंड इसे लगातार आप 20-20 सेकंड तक चलने देना है। एंड एक चीज़ बोलना चाहूँगा, पता नहीं आपको साउंड आया होगा कि नहीं आया होगा, मुझे साउंड नहीं आया क्योंकि मेरे डिवाइस में माइक लगा हुआ है। अब मैं एडिटिंग करने जाऊँगा तभी मुझे मालूम पड़ेगा। अगर आपको बाई चांस नहीं आया है तो आप क्या करोगे, ऐसे ही क्लिक करना है आपको और काफ़ी लाउड साउंड होगा, धूल मिट्टी सब कुछ निकल जाएगी। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो वीडियो को लाइक करना, यहाँ पर पहली बार आए हो सब कर लेना। थैंक यू सो मच आज की वीडियो में बस इतना है।